दो गुनाहों की सजा अल्लाह दुनिया ही में दे देता है, दो गुनाहों की सजा दुनिया ही में मिल जाती है। अल बग़य व उक़ूक़ुल वालिदैन, एक जुल्म करने की सजा और एक वालिदैन को तकलीफ देने की सजा। वालिदैन गलत हो सकते हैं, वालिदैन की सोच गलत हो सकती है, वालिदैन गलत हो तब भी उनका अदब नहीं छोड़ना, उनकी खिदमत नहीं छोड़ना, उनके साथ हुस्न सुलूक नहीं छोड़ना। कुरान कहता है अगर वालिदैन शिर्क की तालीम दे, दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है, अगर वालिदैन शिर्क की तालीम दे तो कुरान कहता है वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा,